राधे राधे मित्रों, देखिए अभी आपको आज हम सिखाएंगे कि घर पे ये छोटा सा जो एम्पलीफायर होता है घर के यूज़ के लिए, इसको कैसे ठीक किया जाए। तो सबसे पहले तो आपको चाहिए एक स्पीकर और एक एम्पलीफायर जो ख़राब है। बढ़िया एम्पलीफायर को तो नहीं खोलना है, उसके लिए चाहिए एक लाइन का कनेक्शन जो यहाँ लिए हुए हैं। दूसरा ये एक स्क्रू ड्राइवर चाहिए और टेस्टर कम से कम 2 चाहिए, एक नॉर्मल जो आता है और एक डिजिटल वाला जो आता है। एक ब्लूटूथ कनेक्टिविटी वाला चाहिए और एक पिलास चाहिए और थोड़ा सा जो है एक तार चाहिए और एक ब्रश चाहिए। ब्रश इसलिए चाहिए क्योंकि उसके अंदर जो है बहुत दिन से रखा हुआ अगर रहेगा तो धूल वगैरह जमेगा, तो उसको साफ़ सुथरा करने के लिए। बाकी दिखाते हैं आपको आगे कि कैसे हम लोग इसको खोलते हैं और ठीक करते हैं। और हाँ, एक चीज़ ये भी चाहिए, मल्टीमीटर कनेक्टिविटी चेक करने के लिए क्या ठीक है क्या ठीक नहीं है। और अगर कोई सब चीज़ नहीं है तो एक ये USB ड्राइव चाहिए जिसमें एक कार्ड रीडर लगा करके इसको जो है इसमें मेमोरी कार्ड लगा के उसको गाना में बजा के चेक करना है बजा के नहीं बजा। चलिए आगे बने रहिए, दिखाते हैं अभी आपको आगे का भी। देखिए दोस्तों, अभी हम लोग बैठे थे और गपशप हो रहा था, ऐसे ही अचानक याद आया इस बाजा का। इसको कुछ साल पहले हम लोग बजाया करते थे होली में और रखा हुआ था। अब देखते हैं किस कारणवश रखा था, किसी को याद नहीं है, इसलिए इसको खोले हैं। अभी उधर खोल रहा है, इसको भी खोल के देखते हैं क्या दिक्कत है। काहे कि 4 मार्च को होली है तो सोच रहे हैं इसी को ठीक करके बजाएंगे हम लोग। रेंट पे लाने में बहुत पैसा लग जाता है, उतना पैसा तो हम लोग के पास है नहीं, इसलिए सोच रहे हैं इसी को अब बजाएंगे। धीरे धीरे चेक करते हैं पहले इसमें प्रॉब्लम क्या है। देखिए इसका जो है दोनों साइड का जो है नट बोल्ट जो है, इसका सब साइड का नट बोल्ट जो है खोल दिए हैं। ओ अब इधर पीछे है एक, इसको खोल के देखते हैं। 1 मिनट रुकिएगा, इसको भी खोल लेते हैं। यहाँ पे देखिए इधर का भी नट खोल दिए, इधर का भी खोल दिए, सब जगह खोल दिए। खोल के देखते हैं अंदर क्या है। अंदर इस तरह का सब कुछ है और लग तो रहा नहीं है कि ऐसा कुछ अंदर में गड़बड़ी है। वैसे यहाँ पे मल्टीमीटर भी रखे हैं, मल्टीमीटर से भी देखते हैं इसको चेक करके। हमको लगा बहुत धूल धक्कड़ होगा अंदर, लेकिन अंदर कुछ नहीं है, सब साफ़ सुथरा है और हमको ऐसा लग रहा है कि ये सब ठीक है, कहीं दिक्कत नहीं है इसमें। देखते हैं भी एक बार इसमें चेक करके। देखिए इसका स्पीकर है, स्पीकर में भले बहुत ही गंदा था, देख रहे हैं गंदा। इस गंदगी को सब बाहर किया है अभी झाड़ के इसके अंदर। इधर जो है ये एक ट्यूटर लगा हुआ है, इसको भी चेक कर लेते हैं मल्टीमीटर से कि ये ख़राब है कि सही है। देखिए एक स्पीकर इधर भी है, इसके अंदर भी साफ़ सुथरा है पूरा, यहाँ तो कनेक्शन सब ठीक ठाक है। देखते हैं चेक करके क्या होता है इसमें। देखिए इस मल्टीमीटर को पहले जो है यहाँ से ला के इसको बजर मोड पे ऑन कर लेंगे और स्पीकर को इधर ला लेते हैं। एक पॉइंट को इधर लगा देते हैं जो काट पर नहीं है, कुछ तार से लग नहीं रहा है। यहाँ से देखते हैं, इसको चेक करते हैं पहले। एक उधर एक इधर आवाज़ कर रहा है, मतलब ये स्पीकर सही है। इसी तरह से भी उसको भी चेक किए, सब सही है, वो भी ठीक है। अब एक बार लाइन देके इसमें देखते हैं। लो तो बोर्ड लो, उधर से लाइन दे लो, बोर्ड ले नोट वहाँ से। अरे भाई दिए नहीं। हाँ देखिए बोर्ड तो ला लिए हैं हम लोग बाहर। अब इसमें जो है ऐसे चेक करते हैं कि लाइट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। देखिए 220 वोल्ट बात आ रहा है, मतलब आ रहा है। और दूसरे पेज में जो है 12 वोल्ट, यानी कि ठीक है ये। देखिए इसमें जो है अब हम देखिए होंडा लाइन दे रहे हैं, देखिए कुछ रिस्पांस लेता है कि नहीं। लाइट देखिए यहाँ पे लाइट तो जल गया है और जैसा लग रहा है कि ये सब चीज़ ठीक है। एक बार देख लेते हैं कि बॉडी करंट तो नहीं आ रहा है। देखिए बॉडी करंट थोड़ा सा भी नहीं है, सब ठीक है। अब इसमें देखते हैं, पहले गाना बजा के देख लेते हैं एक बार। देखिए अभी जो है हम लाए थे ये कार्ड रीडर इसको कहते हैं,
और ये एक हमारे घर पे पुराना वाला फ़ोन पड़ा हुआ था, इसमें 32 GB का मेमोरी लगा हुआ है। इसमें क्या हुआ कि शायद कुछ MP3 सॉन्ग्स इसमें नहीं है जो कि इसमें सपोर्ट करेगा। इसके लिए हम लोग लाए हैं अभी ये वायरलेस ब्लूटूथ कनेक्टिविटी वाला जो आता है USB वाला, इसमें लगाए हैं। अब देखते हैं ये सपोर्ट करता है कि नहीं। और देते हैं इसमें लाइट भी चल जाए तो बहुत बढ़िया, तब तो फिर होली में अच्छा हो जाएगा, पैसा बच जाएगा हम लोगों का। पहले जो है चेक कर लेते हैं कि अर्थिंग कौन सा है। ये है मेन और ये है अर्थिंग। और न्यूट्रल, पहले न्यूट्रल लगा दिए, फिर दे दिए। लाइट आ गया इसमें, ऑक्स लिखा रहा है वहाँ पे। और एक मिनट देखिए यहाँ पे जो है ऑक्स लिखा रहा है। राधे राधे, बाय बाय। और इसका बटन भी काम नहीं कर रहा है। बजाओ का गाना। देखिए सब चीज़ तो ठीक बता रहा है, लेकिन स्पीकर बज नहीं रहा है। कुछ तो ज़रूर प्रॉब्लम है इसमें, शायद ये आउटपुट नहीं दे रहा होगा। तो अब हम लोग देखते हैं दूसरा ऑप्शन लगा करके, पहले इसी चीज़ को उसमें से लगा करके देखते हैं। हमको लगता है कि सपोर्ट नहीं कर रहा है, ये सपोर्ट इसमें नहीं कर रहा है। ओल्ड मॉडल है ना। और रुको एक मिनट, देखिए यहाँ 8.78 हो गया है। पकड़ लिया। देखिए दोस्तों, ये मशीन तो ठीक है। अब ये देखिए हल्का हल्का ये बज भी रहा है, ये जो है हल्का हल्का भी बज रहा था। देखते हैं दूसरे वाले में कनेक्ट करके। बज रहा है ना, ये बज रहा है। मतलब इसका हमको लगता है ये वाला जो वॉल्यूम वाला पिन है ये गड़बड़ है थोड़ा सा, इसको चेंज करना पड़ेगा। बज रहा है इधर, कुछ आवाज़ आ रहा है, मतलब मशीन में ज़्यादा कुछ गड़बड़ी नहीं है। देखिए अभी इसको ठोका, ये जो है इधर चलने लगा। देखिए ठोकने के बाद फिर बंद हो गया। इसका मतलब है कि इसी में कुछ गड़बड़ी है। बहुत दिन से रखा हुआ था, लगभग 3-4 साल से ही रखा हुआ है। रखे इन सब में जो है ना, देखिए दिखाते हैं, रखे इन सब में जंग लग गया है। आपको दिख भी रहा होगा, ये देखिए पूरा जंग लग गया। हमको लगता है इसी वजह से ये जो है सही से नहीं चल रहा है, करंट फ्लो नहीं कर पा रहा है ये। देखिए इसमें जो है सरसों का तेल दिए, उससे भी कुछ होगा, लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। आवाज़ अभी भी वैसे ही आ रहा है। देखिए ठोकने के बाद तो और बंद हो गया। इसका मतलब 100% हमको लग रहा है कि ये वॉल्यूम वाला ही नॉब इसका ख़राब हो चुका है। इसको अब ले करके हम लोग जाएंगे इसके डॉक्टर के पास। छोटा मोटा हम लोग 2 कंपाउंडर बैठे थे, दोनों कंपाउंडर से नहीं हुआ। छोटा मोटा हथियार सब लेके बैठे थे, लेकिन नहीं हुआ। अब जा रहे हैं इसको ICU में भर्ती करेंगे। 10 मिनट में फिर वहाँ से रिकवर होके आ जाएगा। चलिए दोस्तों, बाय बाय, मिलते हैं एक और नए छोटे से ब्लॉग में। ये हमारा छोटा सा एक ब्लॉग था। आप लोग को वीडियो देख के कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। और ये हम दोनों कंपाउंडर मिल के कर रहे थे, लेकिन नहीं हुआ। अब इसको ICU में भर्ती करने जा रहे हैं। देखते हैं वहाँ इसका क्या चेंज होता है। हार्ट, किडनी, लीवर क्या क्या चेंज होगा पता नहीं। वैसे चेंज तो हमारे हिसाब से कुछ नहीं होना चाहिए, क्योंकि बस तो रहा है ठीक ठाक। थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रहा है वॉल्यूम नॉब में।
तो वॉल्यूम नॉब को देखते हैं, क्योंकि उन लोगों के पास बहुत बड़े बड़े मशीन रहते हैं। हमारे पास तो ये छोटा सा एक छुटकू है, इससे तो कुछ होगा नहीं। फिलहाल इसको हम लोग जो है सेट कर देते हैं और लेकर के चलते हैं वहीं पे। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय।